अस्सलामुअलैकुम। जैसे कि जानते हैं, मैं आपका दोस्त मुबशिर। आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूँ जिसके अंदर अभी मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा YPRC। आपको चेक करवाऊँगा 125। जो भाई मेरे चैनल पे न्यू हैं, जिन्होंने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया, वो मुझे सब्सक्राइब कर दें और बेल के बटन पे हल्का सा पुश कर दें, जो कि तमाम माल आने वाली वीडियो में आप सब भाइयों तक आ सके। आज मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा फैमिलीज़ बाइक, जो कहने की फैमिलीज़ के लिए बहुत अच्छी है। 2020 मॉडल है, अभी उसे नंबर नहीं लगा हुआ। YPRZ मैं आपको अभी चेक करवाता हूँ, 125cc। अस्सलामुअलैकुम। जैसे कि मैं बता रहा था, अभी मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा YPRZ जो 125cc है। ये देखेंगे YP 125Z, ये फैमिली बाइक्स है। सीट भी बहुत ही कंफर्टेबल इसकी बनी हुई है। देखें, टोटली ही न्यू है बाइक। जो भाई अप्लाइड फोर लेना चाह रहे हों वो ये मेरी वीडियो देख सकते हैं और मुझसे रब्ता करके ये बाइक चेक कर सकते हैं। टोटली ही जेन्युइन है, अभी इसे नंबर नहीं लगा हुआ, अप्लाइड फोर है। जिस भाई को ये बाइक चाहिए हो वो न्यू कीमत के साथ इसे कंपेयर कर सकता है। ये देखें जी, टैंक के डब्बे भी बिल्कुल लैश हैं। ये देखें जी, बहुत ही प्यारा मॉडल है और ये फैमिली वाइज बाइक बहुत अच्छी बनी हुई है फैमिली के लिए। देखिए, अभी मैं आपको फ्रंट से दिखाऊंगा सारी बाइक। टोटली न्यू बाइक है। अभी ये साइड देखें, क्लच साइड, ये देखें, टोटली ही स्क्रैच लेस है पूरी बाइक। अप्लाइड फोर है, अभी से नंबर नहीं लगा हुआ। जो बाइक लेना चाह रहा हो उसे ये बाइक उसी के नाम की रसीदें कर सकेंगी और उसी के नाम का नंबर भी लग जाएगा। ये देखें, इस साइड से देखें ये बाइक स्पेंसर्स, चिमडर्स, टोटली ही न्यू बाइक है। ये देखें, जेन्युइन चली हुई है। टैंक की टापर बिल्कुल लश है, बहुत ही प्यारा मॉडल है। जिस भाई को चाहिए हो वो मुझसे रब्ता कर सकता है, कमेंट्स में मैसेज कर सकता है और शॉप पे आके ये बाइक विज़िट कर सकता है। ये देखें, मोगलपुरा मार्केट्स